हाय हेलो दर्शक बंधु, आज आम जाऊँ जयपाटना टायर चेंज करी। ये देखो गाड़ी रो टायर खत्म हो चुका है, लंडा है, प्रेशर भी धीरे धीरे कमुची। वर्तमान मु चलनी टायर चेंज करी आपण मानक देखैबी केते किलोमीटर टायर चेंज होची। देखंतु ये देखंतु आमर ओडो 20,750 चली। वर्तमान आपण मानक देखैबी टायर चेंज करवा आगे को जीवा। लेट स्टार्ट। वर्तमान आमे जीवा प्रिय दर्शक बंधु, वर्तमान मु आम गाँव बाहर जयपाटना जाऊँगी। देखु आपण मैंने वर्तमान बुढ़ा बुढ़ू टे जगी थे आउे सहित पर्सनाल कथबार्ता हेलु। तापर बाहर आगे को देखु देखो ये सिलेजर ठारू जयपाटना रोड केमी रास्ता तैयारी होची, पूरा खतरनाक अच्छी भाई। से तो आम टायर खराब हो आपण मैंने देखिपे केमी रास्ता एवं तैयारी होची। प्रधानमंत्री आवास रोड देखिए गाइस, फाइनाली हम पहुँची गलु टायर दुकान को। एवं देखु गाड़ी लगिला आम गाड़ी चका खोलिबे स्टांड मारुछंती भाई माने देखिकी टिके भलरे करंतु। आमे गेरेजु आउ देखैबा हम माने टायर केमिति चेंज करा जाय। फाइनाली चका खोला चली। एबे टायर लगेबा पई चका खोलिबा को पड़िबो। देखंतु आपण माने देखंतु केमिति खोला जाय। बड़ी माउते सुस्की ना निंजा भाईर कथा शुणी मजा लगुच। देखंतु कौन कहते निंजा कौन खोला जाऊँगी देखिपे। दुई जन मिसिकी खोलुंट भाई, शायद बहुत टाइट खोला जाता है, आई डोंट नो खोलुंट। देखंतु जाओ भल कि खोल। आज हम लगाएंगे न्यू टायर। R15 G4 का न्यू टायर लगाएंगे। देखिए टायर खोलेंगे और लगाएंगे। हो गया भाई। भाई चौपाट ऐसा कौन पाई करो भाई, आराम से खोलो दया कर प्लीज, ये मेरा जान है। देखंतु गाइस कि भली अत्याचार करूछन। देखंतु मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। आराम से भाई, आराम से प्लीज, आराम से। ओ माय गॉड, हो गया फाइनली हमर चक्का खुली गला। देखंतु केमदी खोलछंती। देखो गाड़ी रे पूरा स्टैंड ठीक होते ना, ब्रेक पैड गजब बेइज्जती काना भांगी जीवा ना जगरे हेले। ये है ब्रेक पैड खोला गया। अभी क्या खोलेंगे, हो गया। भाई आप देखो गाड़ी खड़ा है, आ गया हमारा टायर सेक्शन में, अभी लगेगा। अभी व्हील से टायर रिमूव किया जाएगा। ये हवा छोड़ दिया, ये हमारा अंकल करेंगे। देखो तो कैसे खोला जाता है, टायर रिमूव किया जाता है। आप देखो कि भली टायर रिमूव कर सकती। वो गुड आइडिया अंकल, गुड आइडिया, वेरी गुड। फटाफट फटाक से हो गया।
हाथ में नहीं होगा भाई, थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग है। ये देखो, आप देख सकते हो, फाइनली हो गया। चलो अंकल आराम से कर दो, अच्छे से कर दो। हमारा अंकल है ना सामना, तो देखो तो ये होची गैरेज, ये प्रेशर दुकान, पंप टायर पंचर दुकान। अंकल बर्तमान खोलिबा शुरू कर देले। बहुत बढ़िया अंकल, बढ़िया खोलुंट, जा हो आई लाइक यू। हो गया बस, और खोलना है। देखो अंकल किभली खोलुंट, बहुत बढ़िया, टिके भी किसी असुविधा होनी। आओ सेफ भी खोलुंट। ये है ओल्ड टायर, देखो भाई कितना ख़त्म हो चुका है। और ये नया वाला टायर, देख लीजिए, अब लगेगा नया टायर। बहुत अच्छा है अंकल, आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, थैंक यू सो मच। सेफली कर देते हो। लेकिन जो गाड़ी का व्हील खोल रहे थे गैरेज वाले ना, मुझे थोड़ा पसंद नहीं लगा। आप जो भी बोलो, मुझे अच्छा नहीं लगा। देखिए यार, मशीन नहीं पेचकस में कितनी अच्छी तरीके से किया जाता है, आराम से। मशीन का ज़रूरत नहीं है भाई। अच्छा, गुड आइडिया। 2 मिनट भी नहीं लगा, इतना जल्दी हो गया, बहुत आसानी से कर दिया। एक्सपीरियंस का खेल है भाई, ये सबके पास नहीं होता है। देखो अभी कंप्लीट, ओके अभी हो गया। ओके, ये फोटो मोड का भी हो चला तो बहुत तेज हो रहा है। खाली इटा टमाटा भी दमा। ओके हाँ नहीं ओए के जाने आम अंकल पाके जयपाटना इटा धर्मशाला पाके। देखन अंकल टायर लगे देले पूरा सांगे सांग जल्दी 2 मिनट भितर फिटिंग हो गला। ये हूँ पुराना टायर, ये नया टायर, देख लीजिए। एबे आमे पंप फिटिंग करूँ। ये हूँ R15 V4 रो रियर टायर। देखिए दर्शक बंधु, आपण मानकर गाड़ी जदि खराब हो कि टायर पंचर चेंज करवार अच्छी, ए पाखे आण, अंकल सब फिट कर दे देबे, वो भी कम टाइम पे। बहुत शीघ्र हो गला, 2 मिनट भितर हो गला। मु भावी नथली एतिकी जल्दी हबो बोली। बहुत बढ़िया, देखन तो ये टायर प्रेशर केते रहबो अंकल कहि दियो। 40 आउ फ्रंट टायर 30 हाँ, फ्रंट टायर 30 रहबो आउ रियर टायर 40 रहबो, ताहेले गाड़ी भल रहबो बोली कहउछथि। थैंक यू अंकल। ना ओके, फाइनली आ गया टायर। कैसे लगता है देखो, इजेन छिड़ी जे एटा अलगाटा अच्छे लगे देव कि थिबा चलवा नहीं मिले। फिटिंग आसवा ना तो कि गुंची जीवा। हो गया गाइस, अब हमारा टायर लगेगा। नहीं, रियर टायर रिव्यू। बर्तमान फाइनाली आम टायर लगा सरी जाइए। एबे चका लगुच गाड़ी रे। देखंतु भाई माने भलरे टिके लगांतु। आपनकर काम टिके मत पसंद आसुनी क्षमा करंतु, भल के लगौ नांती। खोलला बेले बहुत हरकत कले एबे भी। ओ माय गॉड, देखंतु गाइस
ଆପଣ ଖରାପ ଭାବନ୍ତୁ କି ଭଲ ଭାବନ୍ତୁ କିନ୍ତୁ ଯାହା ବି କରୁଛନ୍ତି ଇଏ ଚକା ଖୋଲା ଲଗା ଏମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଟିକେ ହେଉନି। କ୍ଷମା କର ଭାଇ, ତମମାନଙ୍କର ଏଭଳିଆ କାମ ଦେଖୁଛନ୍ତି ତ। ଆରାମସେ ଲାଗିଯିବା କଥା। ସୋରୁମ୍ରେ କହିଲେ 1 ସେକେଣ୍ଡରେ ସେଟିଂ ହେଇଯିବ ଆରାମସେ। 1 ସେକେଣ୍ଡ ତ କହିଲି କଥାକୁ, କିନ୍ତୁ ଯେତିକି ଟାଇମ୍ ଲାଗିବା କଥା ଆରାମସେ ଲାଗିଯାଏ। କିନ୍ତୁ ଏମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ତ। ଭାଇ ଅଯଥାରେ ମୋ ଗାଡ଼ିକୁ ଏଭଳିଆ ବ୍ୟବହାର କରୁଛନ୍ତି ଭାଇ। ଠିକ୍ ସେ ଲଗେଇ ଜାଣୁନାହାନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କ'ଣ ପେଚକସ୍ ଲଗେଇ ବେଣ୍ଡ ଫେଣ୍ଡ କରିଦେଲେଣି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ। ଛି ଭାଇ, ପାଖରେ ଗ୍ୟାରେଜ ଜାଣିଥାନ୍ତି ଆଗରୁ ତାହେଲେ ଏଠି ଲଗେଇ ନଥାନ୍ତି। ଉଡ଼େଇଲ ହଉ खत्म। हाफ स्टैंड मालो की এটা টিকে আনতা সেটিং ହେଲା বলে ଏ ଦୁଇଟା ବେଣ୍ଡ ହେଇଗଲା ନା। ହଁ ଏବେ ହେବା। ନା ଓକେ ଦେଖିପାରିଲେ ଗାଇଜ୍ କେମିତି ଲଗାଉଛନ୍ତି। ଲଗେଇବା ବି ଜାଣୁନାହାନ୍ତି, ଖୋଲିବା ଜାଣୁନାହାନ୍ତି। ପୁରା ବେଣ୍ଡ ଫେଣ୍ଡ କରିଦେଉଛନ୍ତି ଡିସ୍କ ବ୍ରେକ୍ର। ଆଉ ସେଠି ଏକ୍ସେଲ୍ ବି ଲାଗିନଥିଲା। ଆଉ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ରିମୁଭ୍ କରିଦେଲେ ଆଉ ଗାଡ଼ି ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଥିଲେ କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଭଲ ଜାଣିବା ଜାଗାରେ ଲଗାନ୍ତୁ। ଦେଖିପାରିଲେ ଫାଇନାଲି ଆମ ଗାଡ଼ି ଫିଟ୍ ହେଇଯାଇଛି। ମାନେ ବହୁତ ଖରାପ ଲାଗିଲା ଗାଡ଼ିକୁ ଫେସା ଫେସା ଇତ୍ୟାଦି କରିକି ଯେଉଁଭଳି ନ କରିବା ଉଚିତ ସେଭଳିଆ କରିକି ଲଗାଉଛନ୍ତି। ବହୁତ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କଲେ ଫାଇନାଲି ସରିଗଲା। ଟାୟାର ଲଗାଇବା ଲୋକ ତ ବଢ଼ିଆ ଲଗାଇଲେ, କିନ୍ତୁ ଗ୍ୟାରେଜ ବାଲା ପିଲାମାନେ ଟିକେ ଜାଣୁନାହାନ୍ତି। ଦୟାକରି ଭଲ ଜାଗାରେ ଲଗାନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଗାଡ଼ି ଲଗାଇବାର ଅଛି। ଆଉ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କସ୍ ଫର୍ ୱାଚ୍। ଟାଟା।